एयरप्लेन के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? एयरप्लेन के टायरों को मजबूत और सुरक्षित रखने के लिए इसमें नाइट्रोजन गैस भरी जाती है, क्योंकि नाइट्रोजन गैस में कभी आग नहीं लगती, जिससे ये प्लेन के टायरों में आग लगने से बचाती है, क्योंकि नाइट्रोजन बेहद कम रिएक्टिव गैस है। और हवाई जहाज के टायर इतने मजबूत होते हैं कि सिर्फ एक टायर 38 टन तक वजन उठा सकता है। हवाई जहाज के टायरों से केवल 500 बार ही टेक ऑफ और लैंडिंग की जाती है। इसके बाद इसमें ग्रिप लगाई जाती है। ग्रिप फिट होने के बाद इसे दोबारा 500 बार यूज किया जाता है और ऐसा लगभग 7 बार किया जाता है।